वाइल्ड एनिमल्स यानी जंगली जानवर। टाइगर TIGER टाइगर यानी बाघ। एलिफेंट ELEPHANT एलिफेंट यानी हाथी। कैमल CAMEL कैमल यानी ऊंट। लॉयन LION लॉयन यानी शेर। चीता CHEETAH चीता यानी चीता। जिराफ GIRAFFE जिराफ यानी जिराफ। वुल्फ WOLF वुल्फ यानी भेड़िया। कैंगारू KANGAROO कैंगारू यानी कंगारू। डियर DEER डियर यानी हिरन। ज़ेब्रा ZEBRA ज़ेब्रा यानी ज़ेब्रा। रेनडियर REINDEER रेनडियर यानी बारहसिंघा। राइनोसोरस RHINOCEROS राइनोसोरस यानी गैंडा। बोअर BOAR बोअर यानी सुअर। बाइसन BISON बाइसन यानी जंगली सांड। लेपर्ड LEOPARD लेपर्ड यानी तेंदुआ। फॉक्स FOX फॉक्स यानी लोमड़ी। बेयर BEAR बेयर यानी भालू। पैंडा PANDA पैंडा यानी पांडा। गोरिल्ला GORILLA गोरिल्ला यानी वनमानुष। चिंपांजी CHIMPANZEE चिंपांजी यानी चिंपांजी।